गुड मॉर्निंग। अभी है लंच टाइम, तो मैं बनाने जा रही हूँ एक बहुत ही स्पेशल डिश, जिसके लिए मैंने छोटी मोटी चीज़ें ले ली हैं। तो यहाँ पर मैंने 3 मीडियम साइज प्याज लिए हैं, एक मीडियम नहीं मतलब ठीक ही है, एक टमाटो लिया है, और उसके बाद ये मैंने ली है, इसको क्या बोलते हैं, शिमला मिर्च, और ये थोड़ा सारा लहसुन, और इसके नीचे है, शिमला के नीचे है कटा हुआ धनिया। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट। यहाँ पे ऑयल गर्म हो चुका है, ये मैंने इसमें डाला प्याज। यहाँ पे प्याज ब्राउन हो चुका था, तो इसमें मैंने अभी ऐड किया है धनिया। इसके बाद मैं इसमें ऐड करूंगी नमक। प्याज और लहसुन ब्राउन हो चुका है थोड़ा मीडियम, तो उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ टमाटो। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी जीरा, 1 टेबलस्पून मिर्ची, और हल्दी थोड़ी नॉर्मल डालूंगी, तो ज़्यादा नहीं डालूंगी। ये सब चीज़ें थोड़ी थोड़ी पक चुकी हैं। अभी मैं इसमें ऐड करूँगी वेजिटेबल्स। साथ ही साथ यहाँ पे बन रहे हैं राइस। यहाँ पर सब्जियाँ उसी तरह से पक चुकी थी, तो अभी इसमें ऐड होगी एक और स्पेशल आइटम। बिल्कुल थोड़ी सी। आप सब लोग बटर चिकन एंजॉय करते हैं ना, तो मैं यहाँ पे बटर सब्जी, बटर वेजिटेबल्स एंजॉय करने लगी। मेरी डिश का नाम होगा बटर वेजिटेबल, बट ये बटर है नहीं, एज यू नो, जैसे आप सब जानते हो ये क्या है। अभी मिलते हैं आपके साथ डिश रेडी होने के बाद। थोड़ी देर इसको गोल घुमाना पड़ेगा मुझे। ये देखें, ये कुछ इस तरह से मेरी डिश जो है अभी उबल रही है, तो अभी फुली तैयार नहीं हुई है ये, अभी वेट करें अभी। तो ये कुछ इस तरह से डिश बन के तैयार हो चुकी है, तो अभी इसको चावल के ऊपर डाल के दिखाते हैं आप सबको कि ये कैसी बनी।